So, hello students, I'm Praveen Tripathi welcoming you in your computer session of class 7th. Okay, so we are doing our chapter 2, which is the cyber crimes, ethics and safety. And this is your computer subject, which is also known as the IT. Okay, so this will be our part 2 of our chapter 2, and we have covered the chapter 2's part 1, okay, in the previous session. So just to take a previous recap, we have studied that what are the cyber ethics, and we have discussed the basic rules of the cyber ethics, that what should we have to follow while accessing the internet or computer or the networking. And then we have understood that what is the plagiarism. Plagiarism is nothing but stealing another's content. ठीक है, किसी और का content steal करना, चुराना या फिर उसको use करना, it is all known about the plagiarism. Then we have understood that what are the cyber bullying, to harass anyone by the mode of the digital or by the help of the internet. So it is known as the cyber bullying. We have understood that what are the hacker, what are the crackers. And hackers and crackers are a person that have a very good knowledge of a computer system, and then they want to gain access of our internet, our computer system for the unethical practices. Okay. And then we have understood that what kind of step we have to follow for prevention of our cyber threats. So these are the some quick recaps of what we have understood in the previous session. So let's have a look that what is today's agenda, what we are going to learn today. So first we are going to learn today is the phishing. We will understood that what is the phishing, what is the spamming. And we will get to know that what are the individual right to privacy. Then it will come the software piracy, intellectual right to property. Then we will look the safety measures for using computer and internet. So this is very important, I guess. And we have to look that what are the safety measures we are supposed to follow. Okay. And this is the digital footprint. And this is very important topic whenever we talk about the cyber ethics and security. So these are the today's agenda that we are going to learn today. So let's start together. First topic is the phishing. Phishing is also known as the cyber crime, or we can say the cyber threat. Okay, so it is one of the fraudulent process to collect some secret information from the user, like his credit card number, net banking password, account data, etc. So this means that it is all about getting the sensitive information. Sensitive means anyone's ATM number, anyone's net banking password, anyone's account data, which are not supposed to share with anyone. Okay, तो किसी का भी जो sensitive data है वो steal करना secretly, ठीक है, collect करना secretly, it is known as the phishing. Okay, with the help of an authentic looking email. Students, देखिए phishing, और आप जो FISHING phishing है उसको interrelate कर सकते हैं अगर आप उसको example से समझे तो. देखिए phishing जब हम करते हैं तो हम क्या करते हैं, phishing में हम क्या करते हैं, मछलियों के लिए एक दाना लगाते हैं, एक trap लगाते हैं, उसके बाद जब हम उसको पानी में फेंकते हैं तो उस दाने के कारण या जो उस food के कारण जो है fish जो है वो लालच करती है, और उसके बाद उसको खाने के चक्कर में वो पकड़ी जाती है, ठीक है. सेम एज इट इज फिशिंग में क्या होता है कि जो हैकर होगा या जो क्रैकर होगा आपके लिए एक ट्रैप बिछाएगा, आपको कुछ लालच देगा. ओके, उस लालच के चक्कर में अगर आपने अपना सेंसिटिव डेटा उसको दे दिया, दैट मीन यू आर द कन्विनेंट ऑफ द फिशिंग, ठीक है, अब क्या हो गए, फिशिंग के शिकार हो गए. तो दिस एग्जाम्पल यू कैन इंटर रिलेट. फॉर एग्जाम्पल यू मे रिसीव अ मेल फ्रॉम योर बैंक आस्किंग यू टू अपडेट योर इन्फॉर्मेशन रिगार्डिंग योर यूजर आई डी एंड पासवर्ड फॉर योर नेट बैंकिंग अकाउंट. जैसे कि मान लीजिए आपको कोई एक फ्रॉडेंट क्या आता है, ईमेल आता है जिसमें लिखा हुआ है कि आपको अपडेट करनी है आपकी चीजें, ठीक है, आपको अपना अकाउंट अपडेट करना है, और उसके लिए आपको क्या देनी पड़ेगी, यूजर का आईडी देना पड़ेगा यानी और पासवर्ड देना पड़ेगा. तो क्या हमें अपना यूजर आईडी और पासवर्ड किसी को देना चाहिए, नहीं. लेकिन कई बार क्या होता है कि हम ऐसे मेल देखते हैं तो हम डर जाते हैं कि अरे मुझे अपने तो बैंक अकाउंट को अपडेट करना होगा, तो चलिए मैं इनको आईडी और पासवर्ड दे ही देता हूँ. जैसे ही आप आईडी और पासवर्ड देंगे आपके बैंक के ऊपर जो भी है वो फ्रॉड्स कर सकते हैं, आपका मनी स्टील कर सकते हैं या उसका मिसयूज कर सकते हैं. सो आई होप दैट यू हैव अंडरस्टूड व्हाट इज द फिशिंग. यू कैन इंटररिलेट विद द रियल लाइफ फिशिंग एंड टू फिशिंग. ओके,
So I hope that you have understood. So next thing is to prevent phishing. Then how we can prevent ourselves from the phishing? ठीक है, हम phishing से अपने आप को कैसे बचा सकते हैं? Be careful about the mails you receive in your mailbox. Never open a mail received from unknown source. This is very obvious thing, and we have to be aware while receiving any mails. ठीक है, जो भी mails आ रहे हैं, जो भी messages आ रहे हैं, उनको अच्छे से सावधानी पूर्वक देखना चाहिए और कभी भी उस mail को नहीं open करना चाहिए जब तक कि आप उसके ऊपर sure ना हो कि किसने भेजा है, क्या ये मेरे लायक है या नहीं. A mail asking you to provide any confidential details about your bank account etc. against an online lottery is a phishing mail. ठीक है, ये तो बहुत ही obvious सी चीज है, आपको पता होनी चाहिए या होगी कि जो भी है, कोई भी एक ऐसा मेल है जिसमें आपके confidential यानी कोई भी आपके sensitive details पूछे, जैसे कि आपका password, आपके ID या आपके credit card number, debit card number, CVV, है ना. तो ये अगर आपसे कोई पूछे उस मेल में, तो आपको उस मेल को नहीं ओपन करना है, ना ही उनको देना है. ठीक है, और या फिर आपको कोई ऑनलाइन लॉटरी के ऊपर कोई आपको झांसा देता है, कोई आपको ट्रेड करता है, तो आपको उस मेल को भी ओपन नहीं करना है. यहाँ पर केवल मेल की बात नहीं हो रही, यहाँ पर आप मैसेजेस को भी रिलेट कर सकते हैं. ठीक है, नेवर यूज द लिंक प्रोवाइडेड इन अ मेल टू ओपन द बैंक वेबसाइट. ओके, तो किसी भी बैंक वेबसाइट को खोलने के लिए आप किसी लिंक विंक पर क्लिक मत करो. ठीक है, आप सीधा क्रोम में जाके उसको खोलो या फिर किसी भी ब्राउजर में, आप उसको सेफ ब्राउजर में खोलो, बट किसी लिंक के थ्रू आप बैंक की वेबसाइट को मत खोलो. तो वो क्या हो सकता है, आपके लिए थ्रेट हो सकता है. ठीक है, उस लिंक को जब आप ओपन करेंगे तो आपको आपकी बैंक अकाउंट की डिटेल्स मांग लेगा. ठीक है, तो आपको वहां पर देनी नहीं होती है. सो दिस इज हाउ बाय फॉलोइंग सच काइंड ऑफ स्टेप्स वी कैन प्रिवेंट फ्रॉम द फिशिंग. ओके, सो आवर नेक्स्ट टॉपिक इज दिस स्पैमिंग. Spamming is also a cyber threat, or we can say the cyber crime, in which spam is the practice of sending unwanted emails. Okay, students, unwanted emails or messages. यानी हमें नहीं चाहिए ऐसे messages, हम नहीं चाहते कि ये messages आए, but वो large number पे हमारे पास भेजे जाते हैं. So this is also known as the spamming practice. Okay. The most common form of spam is unwanted electronic junk mails. Okay, we are suppose that कि हमने हमारे साथ भी होता है कि कई बार messages बहुत सारे आते हैं. ठीक है, और unwanted messages आते हैं जिनको हमें नहीं चाहिए होता है, तो वो क्या हो सकता है, spamming हो सकती है. ठीक है, जैसे कि आपको आपके पास कोई मैसेज आता है कि इस लिंक पर क्लिक करें और आप 10 करोड़ रुपए जीते, सोना जीते, है ना, मोबाइल फोन्स जीते, तो ये सब क्या है, फिशिंग तो है ही, साथ के साथ ये स्पैमिंग है, क्योंकि ये अनवांटेड मैसेजेस हैं जो हम नहीं चाहते हैं फिर भी आते हैं, तो वो क्या होता है, स्पैमिंग. और स्पैमिंग की एक और खासियत होती है स्टूडेंट्स की, जब भी ये अनवांटेड तो होते हैं लेकिन ये बहुत लार्ज नंबर पे हमारे पास भेजे जाते हैं. एक मैसेज नहीं, दो मैसेज नहीं, कम से कम 10 से 15 या 50 या 100 या बहुत सारे मैसेजेस हो सकते हैं. ये जब बहुत सारे मैसेजेस आते हैं तो हमारे सिस्टम को क्रैश करना इनका इंटेंशन होती है. ओके, इन दीज मेल्स सर्विसेज एंड प्रोडक्ट्स आर प्रमोटेड बाय वेरियस कंपनीज. ठीक है, कई कंपनीज होती हैं जो स्पैमिंग मेथड्स को फॉलो करती हैं. स्पैमिंग मेथड्स को फॉलो करने का ये होता है कि ठीक है, हम अपने जो प्रोडक्ट है, हम जो अपने ऑर्गेनाइजेशन है, कंपनी है, उसको प्रमोट कर सकते हैं, बार बार मैसेजेस भेज सकते हैं. ठीक है, तो दिस इज बेसिक अबाउट द स्पैमिंग. So I hope that you have understood the spamming. Now we will look at how we can prevent from this spamming. Okay? Never provide your email address to any unreliable website as it could be misused by them for sending spam mails. ठीक है? जब भी आप कोई websites open करते हैं या आप कोई applications download करते हैं तो हम झट से क्या करते हैं? Email ID provide कर देते हैं. ठीक है? क्योंकि वो login के लिए मांगता है. लेकिन जैसे हम उसको email ID provide कर देते हैं तो उनके पास हमारा email ID गया. उन्होंने उस हमारी ईमेल आईडी को स्टोर कर लिया. अब वो क्या करेंगे, उसी ईमेल आईडी पर या उसी फोन नंबर पर बार बार एक ही मैसेजेस भेजते रहते हैं, जिससे हम भी परेशान होते रहते हैं पर उनके जो कंपनी के प्रोडक्ट्स हैं वो प्रमोट होते रहते हैं. ठीक है, यूज स्पैम फिल्टर्स फैसिलिटी ऑफ योर मेल सर्वर टू ब्लॉक अनवांटेड मेल्स. देखिए, ईमेल में तो हम क्या कर सकते हैं कि हमारे पास एक स्पैम फोल्डर होता है. ठीक है, स्पैम फोल्डर में अगर आप उसको ऑन करते हैं या फिर वो बाय डिफॉल्ट ही ले लेता है कि जो भी उसको लगता है मेल को कि हाँ ये एक स्पैम मैसेज हो सकता है, तो वो उसको स्पैम फोल्डर में डाल देता है, वो उसको डिलीट नहीं करता. ठीक है, अगर आपको लगता है कि हाँ मुझे ये मैसेज देखना है तो आप उसको स्पैम फोल्डर में जाके देख सकते हैं. ठीक है, नेवर रिप्लाई टू द मेल्स कलेक्टेड अंडर द स्पैम फोल्डर. यानी स्पैम फोल्डर के अंदर जो भी मेल्स आए उनको हमें रिप्लाई नहीं करना चाहिए. तो आई होप दैट यू हैव अंडरस्टूड द फिशिंग एंड स्पैमिंग द बोथ.
Now the next topic is the individual right to privacy. ठीक है, privacy क्या होता है? Privacy का meaning आप सभी को पता होगा, या मैं बता देता हूँ कि privacy का meaning होता है कि हम एक अपने own space में रहते हैं, यानी हमें अपना data, हमें अपनी information share नहीं करनी होती है, या हम चाहते हैं कि हम अकेले अपनी ही चीजों को handle करें, maintain करें और कोई इसमें interrupt ना करे. ठीक है, तो ये तो हो गया basic privacy. लेकिन individual right to privacy क्या है? ये digital वर्ल्ड में यूज किया जाता है, राइट वाले होता है अधिकार, यानी हमारा एक अधिकार है प्राइवेसी का. तो हम उसको कैसे अचीव करते हैं थ्रू द डिजिटल मीडिया, लेट्स एक्सप्लोर. प्राइवेसी डील्स विद द राइट्स ऑफ एन इंडिविजुअल टू कीप हिज पर्सनल इंफॉर्मेशन सीक्रेट फ्रॉम अदर्स एंड डिस्क्लोज ओनली द सेलेक्टिव वन. ठीक है, तो प्राइवेसी का मीनिंग जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि किसी भी इंडिविजुअल का, किसी भी व्यक्ति विशेष का एक राइट होता है. ठीक है, जिसमें वो अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन को सीक्रेट ही रखता है अदर्स से, दूसरों से, और वो तभी डिस्क्लोज करता है या उसका मन करेगा या उसको, ठीक है, सेलेक्टिव वन को ही वो डिस्क्लोज करता है, जैसे कि अपना फर्स्ट नेम, लास्ट नेम एंड एक्सेट्रा. ठीक है, सो इट इज द अनएथिकल एंड इलीगल टू यूज सच इंफॉर्मेशन विदाउट द कंसेंट ऑफ द कंसर्न्ड पर्सन. ठीक है, अगर हम किसी की भी प्राइवेसी का मैटर, यानी किसी का भी जो प्राइवेसी पर्सनल इंफॉर्मेशन है, उसको आप यूज करते हैं, एक्सेस करते हैं उसके बिना परमिशन के, तो ये एक अनएथिकल एज वेल एज इलीगल है. ठीक है, ये पूर्णतः इलीगल है अगर आप किसी के पर्सनल इंफॉर्मेशन को एक्सेस करते हैं. ठीक है, सो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू सेव प्राइवेट इंफॉर्मेशन फ्रॉम अनऑथराइज्ड एक्सेस. तो ये हमारे लिए भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट बन जाता है कि जो हम अपनी प्राइवेट इंफॉर्मेशन है उसको किसी और के यूज करने से, किसी और के एक्सेस करने से हमें बचाना चाहिए और उसको कुछ इस तरह से मैनेज करना चाहिए कि दूसरे उसको एक्सेस ना कर सके. दैट मीन्स कि हमें जो हमारी पर्सनल इंफॉर्मेशन है, जो प्राइवेट इंफॉर्मेशन है, उसको सिक्योर वे में सेव करना चाहिए. ठीक है, सो क्या क्या मेजर्स हैं, क्या क्या स्टेप्स हैं जिससे हम अपनी प्राइवेसी को प्रोटेक्ट कर सकते हैं? तो एक बहुत ही बेसिक मेजर है, वो है नेवर शेयर योर लॉगिन क्रेडेंशियल विद एनीवन. यानी कि अपना जो लॉगिन क्रेडेंशियल है, यानी यूजर नेम हो गया, पासवर्ड हो गया, या आपकी मेल एड्रेस एंड पासवर्ड हो गया, एंड सो ऑन, आपका जो लॉगिन क्रेडेंशियल है वो आपको किसी के साथ शेयर नहीं करना चाहिए. डिसेबल द कुकीज इन योर वेब ब्राउजर्स टू सेफगार्ड लीकेज ऑफ इंफॉर्मेशन. ठीक है, डिसेबल द कुकीज. देखिए, आप सभी अभी 7th क्लास में, आई होप कि आप सभी को ज्यादा नहीं पता होगा कुकीज के बारे में, लेकिन जब भी हम कोई वेबसाइट एक्सेस करते हैं तो हमारे जो इन्फॉर्मेशन है, हमारा आईपी एड्रेस हो सकता है या हमारी जो भी पर्सनल इन्फॉर्मेशन है, वो कुकीज के अंदर स्टोर होती है बाय डिफॉल्ट वेब ब्राउजर के द्वारा. ठीक है, तो आप उसको वहां पर सेटिंग्स में जाके, प्राइवेसी में जाके डिसेबल कर सकते हैं. ठीक है, क्या होता है कि वेब ब्राउजर अपने आप ही हमारे कुकीज को, यानी हमारे पर्सनल इन्फॉर्मेशन को स्टोर करता रहता है. तो आप क्या करिए, वहां से डिसेबल कर दीजिए. अगर आप डिसेबल कर देंगे तो आपकी जो प्राइवेट इन्फॉर्मेशन है उसकी लीकेज नहीं होगी. लीकेज मीन उसका जो फ्लो है या जो वो कोई और उसको एक्सेस नहीं कर पाएगा. Never keep sensitive information unprotected in your system. यानी कि जो आपकी sensitive information है उनको आप ऐसे ही खुले में मत रखिए. ठीक है, openly मत रखिए, उसके ऊपर आप password लगाइए या उसको बहुत ही secure way में उसको manage करिए. Rather delete it if it is no more needed. सबसे पहली बात तो आप उसको रखिए ही मत, अपने सेंसिटिव इंफॉर्मेशन को अपने पीसी में या फोन में. आप उसको मेमोराइज करने का ट्राई करिए. अगर आपको ऐसा लगता है कि हाँ मुझे उसको रखना है, तो उसको पहले बहुत ही सिक्योर वे में रखिए, नहीं तो उसको डिलीट करके आप अपने माइंड में ही उसको याद करने का ट्राई करो. सो आई होप कि आपको समझ में आया होगा इंडिविजुअल राइट टू प्राइवेसी. अब हम बात करेंगे सॉफ्टवेयर पायरेसी. ये प्राइवेसी नहीं है स्टूडेंट्स, पायरेसी है. ठीक है, पायरेसी का मीनिंग ये होता है कि आप किसी चीज को डुप्लीकेट करते हैं, उसकी कॉपी बनाते हैं. ठीक है, तो सॉफ्टवेयर पायरेसी क्या होता है, किसी और ने सॉफ्टवेयर बनाया लेकिन आप क्या कर रहे हैं, उसी सॉफ्टवेयर को यूज कर रहे हैं अपने नाम पे. सो दिस इज वेरी बैड थिंग. ठीक है, तो चीटिंग हो गई ना, कि किसी और ने बनाई है कोई चीज और आप उस पे अपना नाम दे के उसको बेच रहे हो या उसको यूज कर रहे हो उसके बिना परमिशन के, तो दिस इज कॉल्ड द सॉफ्टवेयर पायरेसी. ओके, तो सॉफ्टवेयर पायरेसी रिफर्स टू द अनऑथराइज्ड डुप्लीकेशन. Mark my point, duplication and use of computer software. ठीक है, जैसे कि मान लीजिए कि क्लास 7th में है आप सभी, तो आपने कोई ऐप बनाया, कोई भी वेबसाइट बनाई, कोई भी एक सॉफ्टवेयर बनाया. ठीक है, वो आपकी मेहनत है, लेकिन कल को कोई और आपका बनाया हुआ सॉफ्टवेयर यूज कर रहा है बिना आपके परमिशन के. ना केवल यूज कर रहा है बल्कि उसको सेल कर रहा है, उससे पैसे कमा रहा है. ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, सॉफ्टवेयर पायरेसी.
सो सॉफ्टवेयर डेवलपर्स वर्क हार्ड टू डेवलप सॉफ्टवेयर प्रोग्राम्स. हम सभी को पता है कि सॉफ्टवेयर जो डेवलपर्स होते हैं वो किसी भी सॉफ्टवेयर प्रोग्राम्स को बनाने में उनको बहुत मेहनत लगती है, ठीक है. इफ दोज एप्लीकेशंस आर पायरेटेड एंड स्टोलन, लेकिन अगर वही एप्लीकेशंस पायरेटेड हो जाएगी, उनको चुरा लिया जाएगा, देन द सॉफ्टवेयर डेवलपर्स विल ऑफन बी अनेबल टू जनरेट द मनी, ठीक है. तो वो अपनी अर्निंग कैसे करेंगे, उनको मनी कैसे मिलेगा जो भी सॉफ्टवेयर डेवलपर्स हैं. तो इसीलिए हमें सॉफ्टवेयर पायरेसी को सपोर्ट नहीं करना चाहिए और ये एक अनएथिकल प्रैक्टिस है, ठीक है. तो अब मान लीजिए कि आप एक सॉफ्टवेयर डेवलपर है, आप एप्लीकेशंस बनाते हैं या आप वेबसाइट्स बनाते हैं, तो आप कैसे प्रिवेंट कर सकते हैं सॉफ्टवेयर पायरेसी को? नेवर डाउनलोड अनऑथराइज्ड कॉपी ऑफ सॉफ्टवेयर फ्रॉम द इंटरनेट. अब जैसे कि आप एक यूजर है, अब आपको नहीं पता कि जो मैं सॉफ्टवेयर यूज कर रहा हूँ या डाउनलोड कर रहा हूँ, क्या ये पायरेसी तो नहीं हो जाएगी? क्या मैं किसी का डेटा तो चोरी नहीं कर रहा हूँ अनवांटेड तरीके से? तो आप क्या करें कि किसी भी सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करने से पहले अश्योर कर ले कि हाँ वो एक प्रोटेक्टेड है कि नहीं है, ऑथराइज्ड है कि नहीं है, ठीक है, सही है कि नहीं है. ऑलवेज परचेज अ लाइसेंस्ड सॉफ्टवेयर, यानी कि हमेशा ऐसा सॉफ्टवेयर खरीदे जिसका एक लाइसेंस बना हुआ हो. लाइसेंस बना होता है जिस सॉफ्टवेयर का, उसका मतलब होता है कि वो ऑथराइज्ड सॉफ्टवेयर है, सही सॉफ्टवेयर है, ठीक है. Never use the software purchased for one system or multiple system. देखिए ये बहुत ही ज्यादा होता है कि आपने एक सॉफ्टवेयर तो खरीद लिया, लेकिन अब उसी सॉफ्टवेयर की कॉपीज आप मल्टीपल सिस्टम पर डालते हैं जो कि अनऑथराइज्ड प्रैक्टिस मानी गई है, ठीक है. Never use pirated CDs of movies or music. ठीक है, आप किसी भी मूवीज के गाने हैं या फिर अभी वो लाइसेंस्ड नहीं हुए हैं लेकिन आप उसको यूज कर रहे हैं, उनकी सीडीज को यूज कर रहे हैं, तो ये भी एक क्राइम है. तो आई होप कि आप सभी को सॉफ्टवेयर पायरेसी समझ में आ गया होगा और ये भी समझ में आ गया होगा कि हमें किसी भी सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करने से पहले कुछ मेजरमेंट्स रखने चाहिए. अब हम बात करेंगे इंटेलेक्चुअल राइट टू प्रॉपर्टी. इंटेलेक्चुअल राइट टू प्रॉपर्टी एक और Intellectual right property refers to the creation of an individual's mind like inventions, artistic work or literary work. देखिए अभी हमने क्या पढ़ा था कि सॉफ्टवेयर पायरेसी केवल सॉफ्टवेयर तक ही सीमित था, लेकिन ये एक ऐसी राइट है, ये एक ऐसा क्राइम है जिसमें क्या होता है कि जो भी थ्रेट्स होता है वो किसी और के इंडिविजुअल माइंड के, जैसे किसी ने कोई और इन्वेंशन किए, किसी और ने आर्टिस्टिक वर्क किया, आप उसको स्टील करके, आप उसकी इंडिविजुअल माइंड की क्रिएशन को स्टील करके यूज कर रहे हैं, तो दिस इज ऑल्सो नोन एज द साइबर क्राइम. ओके, एंड इट कैन ऑल्सो बिलोंग टू एन ऑर्गेनाइजेशन लाइक इट्स प्रोडक्ट्स, फॉर्मुलेशंस, लोगोस और सिंबल्स. ठीक है, मान लीजिए आप किसी और का प्रोडक्ट, किसी और के प्रोडक्ट की फॉर्मुलेशंस, ब्रांड नेम्स, डिजाइंस वगैरह उसके बिना परमिशंस के यूज कर रहे हैं, सो दिस विल कम अंडर द कैटेगरी ऑफ इंटेलेक्चुअल राइट टू प्रॉपर्टी. जैसे कि किसी और को, जैसे कि मान लीजिए आप डोमिनोज का पिज्जा, ठीक है, डोमिनोज के पिज्जा की जो भी रेसिपी है वो लोग प्राइवेट रखते हैं, या पेप्सी है, कोका कोला, आप सभी ने सुना होगा, उनकी जो रेसिपी है वो लोग प्राइवेट रखते हैं. लेकिन अगर आप कहीं से भी मैनेज करके उनकी रेसिपी चुरा रहे हैं या रेसिपी वही सेम का सेम यूज कर रहे हैं, तो ये एक इंटेलेक्चुअल राइट टू प्रॉपर्टी है. ठीक है, तो दिस इज आल्सो रिफर्ड एज द क्राइम. सो हाउ वी कैन प्रिवेंट फ्रॉम द इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट? सो फर्स्ट मेथड इज द कॉपीराइट. ठीक है, आप कॉपीराइट करवा लीजिए. जैसे कि मान लीजिए हमारे लयाल पब्लिक स्कूल का जो लोगो है जो आप देखते हैं येलो कलर में, अगर ये कोई और स्कूल इसको यूज करती है तो ये एक क्या हो जाएगा, क्राइम हो जाएगा, अगर हमने उस लोगो का कॉपीराइट करा रखा होगा. ठीक है, सो यूज कॉपीराइट टू सेफगार्ड योर क्रिएटिव वर्क और आर्टिस्टिक वर्क. ठीक है, जो भी हमने कुछ अलग चीज बनाई है, क्रिएटिव चीज बनाई है, उसकी हमें कॉपीराइट करवा लेनी चाहिए. ठीक है, कॉपीराइट प्रोटेक्ट्स द इंडिविजुअल फ्रॉम अनऑथराइज्ड क्रिएशन ऑफ देयर वर्क. बिल्कुल, तो कॉपीराइट करा लेने से जो हमारा क्रिएटिव वर्क है, आर्टिस्टिक वर्क है, उसकी कोई और अनऑथराइज्ड क्रिएशन नहीं होगी, कोई और उसको क्रिएट नहीं कर पाएगा, और अगर करता है तो वो एक क्राइम के अंडर में आएगा. इंडस्ट्रियल प्रॉपर्टी. इंडस्ट्रियल प्रॉपर्टी का मीनिंग क्या होता है? इंडस्ट्रियल प्रॉपर्टी एक्ट सेफ गार्ड द इंडस्ट्री फॉर्मुलेशन, डिजाइन, कमर्शियल नेम्स एक्सेट्रा. ठीक है, अब जो कमर्शियल नेम्स हैं, डिजाइन्स हैं, उनको आपको किसी और को यूज नहीं करने देना है, तो इसका आपको ध्यान रखना चाहिए. ठीक है, अब देखिए कुछ एक्सक्लूसिव राइट्स हैं जो हमें यूज करने चाहिए. पेटेंट्स, हमें अपनी चीजों का पेटेंट्स करा सकते हैं, ट्रेडमार्क यूज कर सकते हैं, इंडस्ट्रियल डिजाइन राइट का यूज कर सकते हैं. तो ये तीन राइट्स हैं, यानी अधिकार है जो हम यूज कर सकते हैं. सबसे पहले पढ़ते हैं पेटेंट्स.
पेटेंट्स प्रोवाइड्स फॉर्मुलेशन राइट्स टू इंडस्ट्रीज ऑन देयर रिसर्च्ड प्रोडक्ट्स, यानी कि जैसे मान लीजिए मेरी कोई एक फैक्ट्री है, ठीक है, जो साइंस के चीजों पे वर्क करती है, तो उसने कुछ भी फॉर्मुलेट किया, कुछ भी नई चीज बनाई, कोई नई चीज रिसर्च करके प्रोडक्ट बनाया, तो मैं क्या करूंगा, उसका पेटेंट करा दूंगा। पेटेंट कराने के बाद क्या होगा कि वो चीज केवल मेरे से ही बिलोंग करेगी। अगर किसी को उस चीज की कॉपी बना दी है तो मेरे बिना परमिशन के नहीं बना सकता है, ठीक है। ट्रेडमार्क्स, अभी मैंने आपको एक एग्जांपल दिया था हमारे लयाल पब्लिक स्कूल के लोगों का नेम का, ठीक है, तो इसको हम क्या करेंगे, एक्सक्लूसिव कर लेंगे, यानी कि हमारा केवल कर लेंगे ट्रेडमार्किंग करवा के। ट्रेडमार्किंग करवा लेंगे तो कोई और उस लोगों का, कोई और उस नेम का यूज नहीं कर सकता है। वंस अगेन, अगर कोई यूज करता है तो वो एक क्राइम के अंडर में आएगा, ठीक है। फिर देखते हैं कि इंडस्ट्रियल डिजाइन राइट क्या है। इंडस्ट्रियल डिजाइन राइट, इट गिव्स एक्सक्लूसिव राइट टू कंपनीज टू आइडेंटिफाई एंड डिस्टिंग्विश देयर प्रोडक्ट्स, यानी कि ये एक ऐसा राइट होता है जिसमें कि कोई भी कंपनीज है वो केवल अपने प्रोडक्ट्स को ही आइडेंटिफाई कर सकते हैं, उसी के ऊपर रिसर्च कर सकते हैं, किसी और दूसरे प्रोडक्ट्स पर ज्यादातर रिसर्च नहीं कर सकते विदाउट देयर परमिशन। ओके, सो आई होप दैट यू हैव अंडरस्टूड दैट। Now, the last topic, but very important topic of today's session is the digital footprint. ठीक है, digital footprint क्या होता है? So, digital footprint are the traces or traits left behind a user while performing online activities. देखिए, जब भी आप कोई online activities करते हैं, online website access कर रहे हैं, net चला रहे हैं, net exploring कर रहे हैं, ठीक है, games वगैरह खेल रहे हैं, तो हम क्या करते हैं, कुछ ना कुछ जो कह सकते हैं ट्रेस छोड़ देते हैं, फुटप्रिंट छोड़ देते हैं अनजाने में, जाने में, ठीक है, तो वो क्या कहलाता है, डिजिटल फुटप्रिंट। इट इंक्लूड द वेबसाइट विजिटेड बाय द यूजर, ईमेल सेंट और द इंफॉर्मेशन सबमिटेड ऑनलाइन थ्रू वेरियस सर्विसेज। कई बार क्या होता है, हम एक्साइटेड रहते हैं, ठीक है, इंटरनेट चलाते वक्त हम कोई भी सर्विसेज यूज कर रहे हैं तो बस अपने आप ही हम अपनी अपनी सारी इंफॉर्मेशन दे देते हैं, ठीक है, बिना सोचे समझे, या फिर हम मेल्स चेक कर रहे हैं, या हमने किसी को मेल भेज दिया, तो उसमें हम जाने अनजाने में कुछ ऐसी इंफॉर्मेशन छोड़ देते हैं जो आगे जाके हमारे लिए थ्रेट बन सकता है। सो दिस इज नोन एज द डिजिटल फुटप्रिंट। फुटप्रिंट का मीनिंग क्या होता है, जो भी सबूत होते हैं ना। Sometimes we leave the information unintentionally while working on the internet, like we open a website, the server records our location through IP address. जैसे हम एक वेबसाइट को ओपन करते हैं, किसी भी वेबसाइट को ओपन करते हैं, तो आईपी एड्रेस के थ्रू वो हमारा लोकेशन जान जाता है कि अच्छा ये कहाँ पर है, किस जगह पर बैठा हुआ है। ओके, सो दिस इज नोन एज द डिजिटल फुटप्रिंट। अनइंटेंशनली फुटप्रिंट्स आर कॉल्ड पैसिव डिजिटल फुटप्रिंट, यानी कि जो हमने जाने अनजाने में किया है उसे हम क्या बोलेंगे, पैसिव डिजिटल फुटप्रिंट, यानी हमने जानबूझकर नहीं किया है। अब ये चीजें तो होंगी, अगर हम कोई वेबसाइट चलाएंगे तो हमारी आईपी एड्रेस तो जनरेट होगी, ठीक है। व्हाइल समटाइम्स वी लीव द ट्रेल्स इंटेंशनली बाय सबमिटिंग डेटा ऑनलाइन लाइक द डिटेल्स फिल्ड बाय अस, ठीक है। कई बार क्या होता है, हमने अनइंटेंशनली किया, कई बार इंटेंशनली हमें हमारी इंफॉर्मेशन को सबमिट करना पड़ता है। जैसे कि अब कोई फॉर्म भर रहा हूँ मैं, या कोई ईमेल मैसेजेस भेज रहा हूँ, या शॉपिंग कर रहा हूँ, तो उसमें तो मुझे अपना फर्स्ट नेम, लास्ट नेम, एड्रेस, पिन कोड वगैरह देना पड़ेगा। तो ये क्या कह सकते हैं, ये इंटेंशनली भेजी हुई इंफॉर्मेशन है। तो इस टाइप के डिजिटल फुटप्रिंट को हम क्या कहते हैं, एक्टिव, क्योंकि हमने इसको इंटेंशनली भेजा था, ठीक है। तो आई होप कि आप सभी को समझ में आ गया, पैसिव डिजिटल फुटप्रिंट्स और एक्टिव डिजिटल फुटप्रिंट्स। पैसिव क्या है, अनइंटेंशनली बिना जाने भेजा जाता है। एक्टिव डिजिटल फुटप्रिंट्स क्या होते हैं, इंटेंशनली भेजा जाता है, ठीक है। तो अब कुछ अवेयरनेस है, कुछ स्टेप्स हैं जो हमें फॉलो करने चाहिए डिजिटल फुटप्रिंट्स के लिए। Always post appropriate content on the internet. यानी इंटरनेट पे अगर आप कुछ पोस्ट कर रहे हैं तो थोड़ा सा बचकर, थोड़ा सा सावधानी पूर्वक, appropriately आप उस content को post करें। When you open a website, it is recorded in the history. आप सभी को पता है कि जब भी आप कोई website open करते हैं तो उसकी एक history create होती है browsers में। तो अगर आपको history create करनी है जब तो ठीक है, अगर आपको history create नहीं करनी है तो आप incognito browsers का भी use कर सकते हैं। Incognito browser का meaning क्या होता है, या verb क्या होता है, कि जो भी आप नेट पे एक्सेस कर रहे हैं, जो भी आप वेब क्रॉलिंग कर रहे हैं, उसकी हिस्ट्री क्रिएट नहीं होती है, ठीक है। सॉरी, अवॉइड अपलोडिंग इन अप्रोप्रिएट इमेजेस और पिक्चर्स ऑन द वेब। कई बार क्या होता है कि हम फालतू में ही बिना अप्रोप्रिएट इमेजेस को, पिक्चर्स को वेब पे पोस्ट कर देते हैं, ठीक है, तो उसको हमें पोस्ट करने से बचना चाहिए।
delete cookies from your system. This is very important, which I have told you that we have to delete cookies that is stored in our web browsers. Okay, so this is all about our chapter 2, which is the cyber ethics, crime and safety. And this is how we have completed our chapter 2 conceptually. Now in the next meeting, we will do its exercise question answer. So until then, take care. Bye-bye.